धीरे चलो धीरे सोच ले। चक्के पे हाथ लगा रहे हैं ना भीतर की तरफ। चलो कैसे भी चलो, तुम्हारी इच्छा हो जैसे चलो। चल तू। अरे नहीं, आराम से आने दो। हाँ तुम्हारा सही है तो सबको सही है। चलो चलो गोविंद पे लगा तेज है भाई, भाई तुम तेज हो। कोई सिरो कहता है, कोई तेज कहता है। चलो तू भाई भाई से बात कर। अरे तो आज एकदम आया लो। ये तो हो गया यार। ऊपर गोविंद आ जाओ तुम दम हो जाओ। राइट। पीछे वाले देखो, पीछे वाले पूरा आया। क्या नाम क्या उसका?